जल्द ही इन पक्षियों का हमारी धरती से नामो निशान खत्म होने वाला है। वीडियो पूरी देखने के बाद आप लोग लिटरली हैरान हो जाओगे। दरअसल एक स्टडी में पता चला है कि सिर्फ यूएसए में बिल्डिंग के ट्रांसपेरेंट कांच से टकराने की वजह से 1 बिलियन बर्ड खत्म हो जाती हैं। और बस इतना ही नहीं, व्हीकल्स के कोलिजन से हर साल यूएसए में 34 करोड़ बर्ड्स मारी जाती हैं। विंड टरबाइन के कोलिजन से 11 करोड़ और एयरक्राफ्ट के कोलिजन से 20,000 बर्ड्स मारी जाती है हर साल। अब ये तो सिर्फ यूएसए की कैलकुलेशन है, अगर पूरी दुनिया की कैलकुलेशन मिला दे तो ना जाने कितनी बर्ड्स हर साल मारी जाती हैं।